सोचो, अगर 35,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ते हुए प्लेन के इंजन अचानक बंद हो जाएं, दोनों इंजन, तो क्या प्लेन सीधे नीचे गिर जाएगा? जवाब है नहीं। इंजन बंद होने के बाद भी प्लेन कुछ समय तक हवा में ग्लाइड करता रहेगा। मतलब प्लेन बिना इंजन के भी आगे उड़ता रहेगा, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई भारी कागज हवा में फिसलता है। पायलट तुरंत इमरजेंसी प्रोड्यूसर शुरू करता है और ऐसा जगह ढूंढता है जहां प्लेन को सुरक्षित उतारा जा सके। और सबसे हैरान करने वाली बात, कमर्शियल प्लेन के इंजन बंद होना बहुत ही रेयर होते हैं, लेकिन प्लेन को ऐसी इमरजेंसी के लिए डिजाइन और ट्रेन किया जाता है। अब सोचो, अगर दोनों इंजन एक साथ प्लेन की बिजली भी चली जाए तो क्या होगा? ऐसा हुआ तो अगला फैक्ट देखना।